सो हेलो फैमिली, कैसे हो आप सभी। होप करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो फिर आज मैं दिन के लंच के लिए बना रही थी फ्राइड राइस। तो उसके लिए मैंने चावल इधर रख लिए थे और वेजिस भी कट कर ली थी और मसाले भी साइड में रख दिए थे। फिर चावल ठंडे होने के लिए रखे थे मैंने। उतने मैंने कढ़ाई गैस पर लगा रही थी और उसमें ऑयल भी डाल दिया था। तो फिर मैंने इसमें कटा हुआ मिर्च और लहसुन डाला था और एक चम्मच मसाला रखे थे और इनको थोड़ा सा सौटे करना। उसके बाद इस पर शिमला मिर्च डाल देंगे। और अगर आपके पास और वेजिस होगी जैसे बंद गोभी, वो कितनी वेजिस होगी आप ऐड कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। बस मेरे पास अवेलेबल नहीं थी तो मैंने यही डाल लिया इस टाइम पर। तो इसका हल्का सा कच्चापन निकलना चाहिए, तब तक इसे फ्राई करते रहिए थोड़ा मीडियम। तो देखिए इसे फ्राई करते रहिए। आपका जितनी वेजिस ज़्यादा होगी ना उतना अच्छा बनेगा ये। तो फिर इसमें प्याज ऐड कर दीजिए जब इसका हल्का कच्चापन निकल जाए। और इसमें मसाले इसमें आप हल्दी, नमक, गरम मसाले जो आपको पसंद है मसाले वो डाल दीजिए। मेरे पास इस टाइम पे देगी मिर्च नहीं थी तो आप वो ऐड करना, उससे कलर भी बहुत अच्छा आता है। और अजीनोमोटो इसमें ज़रूर ऐड करिए, इसमें ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसमें विनेगर डाल दिया था और सोया सॉस भी डाल दिया था अपने अकॉर्डिंग। तो आपको जितना पसंद है आप उसके अकॉर्डिंग से डाल सकते हो इसको। और इसको थोड़ा सा पकाना है, प्याज को ज़्यादा नहीं पकाना है तो फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। फिर चावल ठंडे हो गए थे मेरे। फिर उसके बाद मैंने चावल ऐड कर लिए थे। देखिए उनको मैं सॉट थोड़ा सा कर रही हूँ। तो फिर उसके बाद देखिए ये हो गया था मेरा तैयार ग्रेवी इसके लिए, फ्राइड राइस के लिए। तो मैंने इसमें चावल ऐड कर लिए थे। उसके बाद चावल ऐड कर लीजिए। जब चावल ठंडे ही ऐड करने हैं, गर्म नहीं, तो फिर टेस्ट नहीं आता, मुझे तो नहीं आता, बाकी पता नहीं। फिर इसको मिक्स करते रहिए और ये फ्राइड राइस बन चुके हैं हमारे। बस इसे हल्का सा पकाना है, ज़्यादा भी नहीं, 2 मिनट के लिए। उससे ज़्यादा इसे नहीं रखना है, 2 या 5 मिनट के लिए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि चावल पके होते हैं और ये सब्ज़ी भी हम पका चुके हैं। ये बस हल्की कच्ची कच्ची अच्छी लगती है इसकी सब्ज़ी। अब तो इसे मिक्स करते रहिए बस। उसके बाद मैं इसके साथ के लिए आज कुछ और भी बना रही थी। देखिए वैसे भी आज बारिश बहुत हो रही थी तो मैं कुछ बनाने का मन नहीं किया। देखिए एक तरफ मैंने खीर बना रही थी, इसमें मैंने ग्राइंड हल्के से चावल लिए उनको और उसमें काजू बादाम और अखरोट ग्राइंड करके डाल दिया हल्के से चावल में मिक्सी पे। तो फिर मैंने यहाँ देखिए मिक्सचर डाल दिया था कढ़ाई उस पर, छोटी सी पतीली पे। तो फिर देखिए मैंने इसको बॉईल करने को रख दिया था दूध के साथ। तो उसके बाद मैंने इसमें केसर ऐड करा था। तो केसर देखिए ये वाला केसर ऐड करा था कलर्स के लिए और इसका टेस्ट भी अच्छा आता है। तो फिर मैंने इसको बॉईल होने के लिए रख लिया था। इसमें आपको बताया है मैंने कि इसमें चावल और काजू बादाम और अखरोट को मैंने पहले मिक्सी में ग्राइंड कर लिया था इन चारों चीज़ों को। उसके बाद मैंने इसको बॉईल करने के लिए रख दिया था। तो फिर जब मैंने इसमें केसर ऐड करा तो देखिए थोड़ा कलर भी चेंज हो गया है। और बस देखते रहिए और मेरी फ्राइड राइस विथ खीर तैयार हो गया है।